हेलो एवरीवन। तो ये चिड़िया का बच्चा मुझे परसों मिला और इसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। इसको इतना ब्लड आ रहा था इसके विंग से, जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरे हस्बैंड इसको बीटाडीन लगा रहे हैं। इसका विंग एकदम साइड में हो चुका था, टूट चुका था हाफ एकदम। तो मैंने क्या किया, इसको सड़क से लेके आके और अपने घर पे लेके आई, तो उसको थोड़ा सा ट्रीटमेंट दिया। आपको भी क्या करना है, अगर इस तरीके की बर्ड आपको मिले, इस चिड़िया का नाम है सन बर्ड। इसको एक तो गर्मी चाहिए होती है, आप इसकी बीक से इसको पहचान सकते हैं, ये सन बर्ड है। आप इसको देखिए, ऊपर इसका नेस्ट लगा हुआ है। तो यहाँ से मुझे मिला था गिरा हुआ। तो हालांकि इसके मम्मी पापा तो आसपास में मुझे कोई दिखाई नहीं दिए, तो मैं इसको घर लेके चली गई। पर अनफॉर्चुनेटली ये बची नहीं, क्योंकि इसको नहीं, ये 2 to 3 वीक्स के जो बच्चे होते हैं उनको अपनी मदर की बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत रहती है। तो ये क्या है, ये अपनी मदर से जब दूर हुई तो ये उस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर पाई और ये 24 घंटे में भी नहीं बची, मतलब 24 घंटे तक भी ये ज़िंदा नहीं थी। ये 12 आवर्स तक ये ज़िंदा रही। इसने काफ़ी स्ट्रगल किया, हम लोगों ने भी काफ़ी इसको ठीक करने की कोशिश करी। गाइज़, अगर ऐसे आपका चिड़िया का बच्चा मिले, आप तुरंत इसको शुगर वाटर पिलाएं। शुगर वाटर मतलब 1:4 का रेशियो रहना चाहिए। 1 आपका शुगर रहना चाहिए, 4 आपका वाटर रहना चाहिए। इसको तुरंत उस वाटर को पिलाएं घोलकर, तो इससे थोड़ी सी इसमें जो ग्लूकोज की कमी होगी वो पूरी हो जाएगी, जिससे ये थोड़ा हिलने डुलने लग जाएगी बर्ड। पर अभी ये सुबह का है, तो सुबह तो ये नहीं बची थी। पर मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि अगर आपको कोई भी ऐसी बर्ड मिले तो इसको एक तो गर्म प्लेस में रखें, दूसरी इसको आप 1 घंटे के अंदर इसकी मम्मी को वापस सौंप दें, क्योंकि इनकी जो आवाज़ रहती है वो इनकी मम्मी इजीली सुन सकती है और इनको एहसास भी होता है हमारा बच्चा यहाँ पे है, तो वो आके लेके जाती हैं इसको। तो आपको ऐसी बर्ड्स को बिल्कुल मिल्क से बने हुए प्रोडक्ट बिल्कुल भी नहीं खिलाने हैं, जिसकी वजह से इनकी डेथ हो सकती है। आप इसको ओनली वाटर पिलाइए, जो मैंने आपको बताया शुगर का, और इसकी 1 आवर में इसकी मम्मी के पास छोड़ दीजिए, तो चिड़िया बच जाएगी।